Now, Sri Tarun Vijay. Yes. I rise to support the bill to give national importance to National Institute of Design. Design, by definition, has meant creating a roadmap or a strategic approach for someone to achieve a unique expectation. But for us Indians, it has an even deeper meaning. It has a spiritual meaning, it has an aesthetic meaning, and it has a social meaning. Right from my state, Uttarakhand, from Kumaon, Garhwal, to Kerala and Tamil Nadu, the design, the redesigning, and creating more designs, that kind of a creativity has been a part of our households. Almost every house lady has been creating a new design every day to welcome the guests, to welcome the gods, to please the dharmic rituals. It has been an expression of our thoughts, cultural diversity, and history. Historically, we have been pioneer in designing, which is evidently reflected in the ruins of Indus Valley civilization, where modern drainage was laid out at a time when civilization had not even evolved yet in other parts of the world. Our jewels and weaving industry has brought swarms of traders and other people who were enchanted by the beauty of our crafts. Until 1898, India was the only country to produce diamonds. Such was our superiority. Our architectural eminence influenced the world around. The world's biggest Vishnu temple or the Buddhist temple, Angkor Wat in Cambodia, has a clear imprint of the supremacy and the craftsmanship of the Indian design. Even today, there are 32 heritage sites in India recognized by UNESCO that attracts millions of tourists from around the world. Our scientific advancement of that era was such that even today, the iron pillar of Ashoka has not rusted a day. The paintings of Ajanta and Ellora Caves. Adhyaksh Mahoday, jo design ka ek rupakar ka roop rekha ka mahatva hai, vah sansar ko bharatiyon ne sarvashrestha sarvotkrishth roop se samjhaya. Bharat ke jitne mandir, durg, kile, jo Kashmir se lekar aur Kanyakumari tak phele hai, Rameshwaram mandir ke design, jahan pe 1200 stambh आज भी संसार से आने वाले पर्यटकों को अचंभित और आश्चर्यचकित करते हैं, ताजमहल का चमत्कारिक एक आश्चर्यजनक और मनोहारी डिजाइन जो दुनिया को एक मंत्रमुग्ध करता है, वह सब इस भारत की विश्व को देन है। अध्यक्ष महोदय, जब अजंता और एलोरा के अद्भुत और असाधारण डिजाइन हम देखते हैं, विशेष रूप से एलोरा का शिव मंदिर, कैलाश मंदिर, अजंता की जो गुफाएं हैं, तो वह देखकर लोग दांतों तले अंगुली दबा लेते हैं कि हजारों वर्ष पहले भारत के डिजाइनर्स ने, भारत के वास्तुशिल्पियों ने, भारत के वे कल्पक और जो विशेष रूप से रूपायित होने वाले संसार के छोटे छोटे हिस्सों को रूपरेखा प्रदान करते थे, किस प्रकार से उन्होंने एक सेंटीमीटर के 100वें हिस्से तक का माप इजाद किया। वे डिजाइनर थे जिन्होंने भारत की ज्यामिति, बीज गणित, अंक गणित ही नहीं दिए, बल्कि देश के सर्वश्रेष्ठ वास्तुशिल्प दिए, जिनमें हम्पी का शहर रहा जो हरिहर बुक्का ने बसाया था। और हम्पी के शहर का वास्तुशिल्प देखकर सारी दुनिया चमत्कृत रहती है। उस प्रकार का जो एक रूपायित होने वाला भारतीय सौंदर्य सृष्टि है, भारतीय सौंदर्य संसार है, क्योंकि भारत में सौंदर्य और जो डिजाइन का एक महत्व है, रूपाकार रूपरेखा का महत्व है, वह हमारी आध्यात्मिक परंपरा का एक हिस्सा रहा है। प्रत्येक मंदिर जो है वह एक अद्भुत डिजाइन का एक उदाहरण रहा है। उस भारत में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन जैसा संस्थान, उसने संसार में अपनी एक विशेष छाप छोड़ी है। दुनिया के अमेरिका, यूरोप मिलाकर दुनिया के जो सर्वश्रेष्ठ 25 इंस्टीट्यूट्स ऑफ डिजाइन है,
उनमें एनआईडी अहमदाबाद का नाम आता है और पिछले अनेक वर्षों में यह एक ज्ञान का, एक विशेष अनुभव का, परंपरा को आगे ले जाने का और उसको आधुनिक टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ते हुए भविष्य की एक अद्भुत सौंदर्य सृष्टि करके डिजाइन के क्षेत्र में भारत की प्रभुता को पुनः स्थापित करने वाला एक विशेष संस्थान बना है। पिछले 50 वर्षों में इस एनआईडी ने भारत से ऐसे सर्वश्रेष्ठ डिजाइनर विश्व को दिए हैं जो दुनिया के विभिन्न हिस्सों में जाके उन्होंने अपनी वास्तुकला, शिल्पकला, अपनी कल्पकता, अपनी कल्पनाशीलता, उससे बनने वाले डिजाइनों से पूरे विश्व में भारत का गौरव बढ़ाया है और भारत का अभिमान बढ़ाया है। यह अब एक नए रूप में बढ़ रहा है। लगभग 11,362 स्क्वायर मीटर के एक नई बिल्डिंग में इसका और विस्तारीकरण हो रहा है, इसलिए बहुत आवश्यक हो गया था कि एक ऐसा इंस्टीट्यूट, एक ऐसा संस्थान जो कि मशरूम वीविंग से लेके अजरक प्रिंटिंग और उत्तर पूर्वांचल के जो बंबू आर्ट है उससे लेकर कश्मीर के शॉल और कन्याकुमारी की जो अद्भुत जो ज्वेलरी का एक कलात्मक दृष्टिकोण है उसको अपने में समाहित करते हुए भारत की युवाओं को एक नई दृष्टि के साथ डिजाइन के विश्व में प्रतिष्ठा के साथ स्थापित कर रहा है। यह बहुत आवश्यक था कि इसको इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का दर्जा दिया जाए। मैं सरकार को बधाई देता हूं, मंत्री महोदय को बधाई देता हूं कि उन्होंने इस बारे में पहल की है और इस बिल का मैं समर्थन करता हूं।